आज मैं आपको बताऊंगी मैंने लंच में क्या बनाया था। स्वागत है आपका मेरी व्लॉग में। कैसे हैं आप सब। आज हम लोग का सिलेंडर ख़त्म हो गया था तो इन्होंने कहा चलो तुमको बाहर ब्रेकफास्ट करा के ले आता हूँ। हमको नहीं पता था बाहर का मतलब ये हमको सोसाइटी में नीचे तक लेकर जाएंगे। पूरा 3000 रुपया देने के बाद हम लोग को सिलेंडर मिल गया था। आज हमने लंच में बनाया था चिकन करी, राइस और छाछ। इनको तो बहुत पसंद आया। लेकिन अगर आपको मेरी व्लॉग पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगले व्लॉग में। थैंक यू फॉर वॉचिंग।